deepikaghare.com में आपका स्वागत है। आज हम चीज़ी आलू सैंडविच बनाने वाले हैं। सैंडविच बनाना हो तो सबसे पहले ध्यान में आता है ब्रेड, लेकिन आज हम ब्रेड के बिना सैंडविच बनाने वाले हैं और वो भी घर में अवेलेबल चीज़ों से। तो चलो देखते हैं इसे बनाने की सामग्री। 3 उबले हुए आलू मीडियम साइज के, 2 टेबलस्पून गाजर ग्रेट किया हुआ, 2 टेबलस्पून धनिया बारीक काटी हुई, 2 चीज़ क्यूब, 1 टेबलस्पून चावल का आटा, 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, टमाटो सॉस आवश्यकनुसार, बटर आवश्यकनुसार, आधा नींबू का रस, नमक स्वादानुसार। सबसे पहले एक बड़े बाउल में हम ये उबले हुए आलू है उनको ग्रेट कर लेते हैं। हमने सारे आलू को ग्रेट कर लिया है। अब इसमें गाजर डालेंगे। गाजर ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना है तो मत डालिए। धनिया, चावल का आटा, इसके बदले आप कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं। नींबू का रस, इसके बदले चाट मसाला यूज़ कर सकते हैं। अदरक लहसुन पेस्ट, धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, या पसंद के अनुसार कम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। हल्दी पाउडर और काली मिर्च पाउडर। नमक स्वादानुसार डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। यहाँ पे हमने डो बना लिया है। अभी इसमें से नींबू के बराबर का एक गोला लेंगे। हाथों को तेल से ग्रीस करना है। इतने साइज़ का एक गोला लेंगे। यहाँ पे बटर शीट ली है, आप प्लास्टिक शीट में भी इसको बेल सकते हैं। इसको इसमें रखेंगे, ऊपर से कवर करेंगे और बेलेंगे। ज़्यादा पतला नहीं और ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। इस प्रकार हमें इसे बेलना है। इसी प्रकार हम और एक बेल लेते हैं। हमने दोनों सैंडविच रोटी को बेल लिया है और इसको प्लास्टिक शीट के ऊपर रखा है। इसको सेम साइज़ में हमें बेलना है। उसके ऊपर हमें लगाना है टमाटो सॉस। सब जगह पर लगा के फैलाएंगे और इसके ऊपर जाएगा चीज़। इसको ग्रेट करके डालेंगे। आप मोज़रेला चीज़ भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारा चीज़ डालेंगे। और ये जो दूसरी रोटी है इसको उसके ऊपर ट्रांसफ़र करेंगे। और इसको ऐसे साइड्स के जो एजेस हैं उनको हल्के हाथ से चिपकाएंगे। और ये जो अभी प्लास्टिक शीट है उसको निकाल लेंगे। हमारी चीज़ी आलू सैंडविच तवे पे सेकने के लिए तैयार है। अभी हम गैस ऑन करके तवा गरम करने के लिए रखते हैं। तवा हमारा गरम हो गया है। अभी इसके ऊपर हम बटर डालेंगे। बटर को स्प्रेड करेंगे और इसके ऊपर ये सैंडविच डालेंगे। सैंडविच को दोनों तरफ से हमें गोल्डन ब्राउन करना है मीडियम फ्लेम पे। हमारा चीज़ी आलू सैंडविच दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसे निकालते हैं प्लेट में और इसी प्रकार हम सारे सैंडविचेस बना लेते हैं। हमारा गर्मा गर्म चीज़ी आलू सैंडविच खाने के लिए तैयार है।
मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके सुझाव कमेंट्स में लिखें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।